is Pakistan's strength now turning out to be fast bowling rather than spinners? 22 का वर्ल्ड कप अब फाइनल हार गए, कुदरत के निजाम के तहत पहुंचे, 23 का वर्ल्ड कप बर्बाद हो गए, 24 का वर्ल्ड कप तबाह बर्बाद हो गए। मतलब मुझे पर्सनली तौर पर ऐसा लगता है कि जिस तरीके से बाकी दुनिया की टीमें अपने होम ग्राउंड्स का फायदा उठाती हैं, पाकिस्तान नहीं उठा रही है। वो 1992 का वर्ल्ड कप के सिनेरियोस को हम अपने हर वर्ल्ड कप के साथ मैच करते हैं। आपने अपनी टीम के लिए कितने इंपैक्टफुल रन्स बनाए, दिस इज द मैटर, दिस इज मैटर ऑफ क्रिकेट। We continue from where we left when it comes to World Test Championship and the squad analysis for each team. We are into an Asian side right now and had to be the arch rivals for us, to be honest. Because when it comes to any format, you have to discuss about Pakistan just like we always discuss about Indians. So I have Shubhan with me. Shubhan, welcome to the show. Pakistan this time around, not a pleasing World Cup to be said when it comes to Pakistan in the T20 World Cup, but World Test Championship, red ball cricket has started. What are your thoughts on how Pakistan can improve the red ball cricket in order to make an outside chance into the World Test Championship final? Thank you, Pritam, for having me. And you're right, Pakistan have not a good World Cup, not a good T20 World Cup, not a good Asia Cup, and not a good last 50-over World Cup. But it's a hope. Hope is a big thing. It's a hope for the World Test Championship final for the next year. And we hope that Pakistan has left 9 matches, and we hope that Pakistan won 7 matches out of 9 matches, because 7 matches away, Pakistan play in home against England, against West Indies, against Bangladesh. So I think that we just hope it, because hopes is a big thing. When you are a cricket fan, hope you see that hopes are alive. Hopes are alive in every situation. So I think that the Pakistan team, these type of team, they play very unpredictable cricket. I think that it's very a rare chance, but it's hope that Pakistan will qualify and play a Test Championship final. It's very proud moment for us. At least you play a final. I can't say that you win the match. At least you play a final. You qualify for the final. It's always be a big thing for all Pakistan nation. So it was, you're saying when you qualify for the final is always a big thing, no matter how you, like I know when you reach the finals, you will give your best. So it's a massive thing for Pakistan, you're saying, in the country. So how a bigger thing was it when Arshad Nadeem won the gold medal for you guys? Yeah, this is absolutely great. After a long, long time, after a 92 World Cup, 2019 World Cup and 2017 Champions Trophy, it's a big thing for us. It's a big proud moment for us, because Olympic gold medalists and Olympic champions, we all know that this is a very big thing. And big thing is that Pakistan flag art stand, Pakistan flag rise all the way, because we see that lots of things, lots of hurdles, lots of anxieties in our country, and lots of pressure in our country. But this is the big thing in 2024, after badly losing T20 World Cup. This is going to be a very, very proud moment for us. They like Arshad Nadeem. And Arshad Nadeem, you are beauty. Absolutely fine. Sach bataiye, kaisa mahol tha? Like, aap log ke paas belief tha kya wo sach mein Niraj Chopra ko hara payenge ki... What was before he went to the final, and what was the reaction after he won the gold medal? Sir, basically facilities. We talk about facilities. Jo facilities Arshad Nadeem ke paas nahi thi, wo facilities Neeraj Chopra ke paas thi. Government ka support tha, sarkar ka support tha. Ab jab wo support tha aur Arshad Nadeem ke paas wo sari cheeze nahi thi. Dekhe, ek aadmi pehle kuch nahi karta, jeetta nahi hai, to koi uske saath bhi nahi hota. जब एक आदमी जीत जाता है तो वहां से करोड़ रुपए वहां से मिल रहा है, सिविक गाड़ी वहां से मिल रही है, 10 करोड़ इधर से इनाम आ रहा है, 15 करोड़ उधर से इनाम आ रहा है। सो आई थिंक कि जब एक आदमी हार जाता है, या जब एक आदमी के पास कुछ होता नहीं है, जब वो हर्डल्स का शिकार होता है, जब वो बहुत सारी चीजों से गुजर रहा होता है, सो इट्स इमेजिन दैट कि हमें उस वक्त उसकी मेहनत को जो है ना वो ज्यादा से ज्यादा जो है वो हमें उसको दाद देनी चाहिए, अप्रिसिएशन देनी चाहिए। लेकिन आपने देखा है कि नीरज चोपड़ा के साथ कितना साथ रहा है उनकी गवर्नमेंट का, नो विदाउट एनी डाउट। सिल्वर जुबली जिस तरीके से उन्होंने हासिल किया, ये इंडियन नेशन के लिए बड़ा प्राउडली मोमेंट है।
लेकिन अर्शन नदीम इज अ वन बिग थिंग कि वो गोल्ड मेडलिस्ट हैं, ओलंपिक चैंपियन बने. सो आई थिंक इट्स ऑलवेज बी अ वेरी प्राउडी मोमेंट फॉर अस. एंड पाकिस्तान क्राउड आर रियली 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 एक्साइटिंग आफ्टर द आफ्टर अर्शन नदीम वॉन गोल्ड मेडल. Absolutely, because we have seen he made an Olympic record as well. Uska to baat karenge, lekin we have seen the bond he has with Neeraj Chopra. Both of them bond is very rare to see when it comes to India and Pakistan. Two good friends when they are, but when it comes to focusing back on cricket now, Subhan, points table ki baat kare agar Pakistan ki, they are in number 8. That's not pleasing to see. Just one above West Indies from the bottom of the points table. Points percentage is 25%. You said about a lot of home games coming up. How massive of an opportunity is it when it comes to Pakistan? If they win 7 out of 9 matches, as you said, and they have a chance to make it to the top 2-3, do you still think there is a chance for Pakistan to make it to the final? Yeah, after watching Australian series, after watching losing T20 World Cup last time, after T20 World Cup 2022, we lost against England consecutively 3 matches in our home, and we see that there is a lots of big dirty moment for us, because we see that Pakistan does not qualify to the good cricket, to the World Cup semi final and the other things. But I think that I mentioned that hope is a big thing. And we see that Australian series in an Australia, in an Perth, in an Melbourne, in Sydney, 3 consecutive losses. I think it's yeah. Not up to the sign for qualify to the World Test Championship final. But I mentioned that in my first conversation, it's a hope. It's hope are alive. So I see that 7 matches in our home and 2 matches away to the home, like South Africa. So I think that Pakistan will be Pakistan should qualify, because हमें देखना पड़ेगा कि भाई देखो आप अपनी नेशन के लिए जब कुछ कर नहीं सकते हो, जब आप ये चीज को अपने सर पर नहीं रख सकते हो कि आप पर एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपने वो चीज जीतनी है, आपका काम ही सिर्फ खेलना है और इसके अलावा आपको कोई प्रेशर नहीं है, पैसा आपको पूरा दिया जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद अगर आप ना अच्छा कर सको तो मेरे ख्याल से फिर आप पर लानत करनी चाहिए और ये बनती है, टू बी वेरी ऑनेस्ट, सीधी बात. Bilkul, that's understandable, but with 36% of percentile and you have 9 games in hand, like you said, you have the chance to move ahead. You have South Africa, Sri Lanka, New Zealand to climb. But the big target will be, can they climb against India and Australia, who are making the top 2, potentially a repeat of the World Test Championship final at Lodge this time around? Phir bhi thoda sa kya chances hai aapke hisab se? Can they make it to the top 2? Can you tell me the next Border Gavaskar Trophy schedule? It is in Australia. Yeah. And in the month of December, it is starting. In this year? Yeah, absolutely. Yeah. Before the World Test Championship final. Okay. Yeah, obviously. Okay. Yeah. Okay. So we have these two teams. Yeah, these two teams locking horns at Australia, where we will have one of the games at Pink Ball, probably at Adelaide as well. So there is big games. These two teams are facing each other. That's huge. But I want to ask that Pakistan, will they be reliant about how Australia or India makes it through? Or like, what will you do? Do you think that you yourself have to take the responsibility first, do your job first, and then see what India, Australia and the rest of the countries do? Yeah, it's actually a good question. If I'm not wrong, India won 3 consecutive Border Gavaskar trophies. In COVID, in India, in Australia. Correct. Absolutely. Correct, exactly. So we should focus on that. India play a good cricket. Australia play a good cricket. Actually, England play a baseball. But हम अभी तक वहीं के वहीं बैठे हुए हैं, वही लकीरों फकीरों वाली क्रिकेट खेल रहे हैं, उसी तरीके से जो 90s में क्रिकेट होती थी उसी क्रिकेट को फॉलो करके बैठे हुए हैं. भाई आप ये देखो तो सही, इंडिया अपनी पिचेस का कैसे फायदा उठा रहा है, इंडिया अपने होम ग्राउंड्स का कैसे फायदा उठा रहा है. वहां पे वो किसी को चलने नहीं देते, वहां पे वो किसी को मारने नहीं देते, और लास्ट 2 टाइम्स से तो इतना अच्छा ये भी हो रहा है कि भाई वो ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हरा के आ रहे हैं. आप देखो कि आप अपने होम ग्राउंड में मैचेस हार रहे हो, आप अपने होम ग्राउंड में पूरी तरीके से जो है ना वो
जी और थोड़ा बताया तो पाकिस्तान को भी हरा चुके हैं हम लोग जी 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 बिल्कुल बिकॉज मुझे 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 पर्सनली तौर पर ऐसा लगता है कि प्रीतम भाई के हमें थोड़ी सी जो हमारे क्रिकेटर्स हैं या हमारा जो पूरा मैनेजमेंट स्टाफ बैठा हुआ है सारा का सारा उनको थोड़ी सी मेरे हिसाब से गैरत कर लेनी चाहिए कि यार देखो आपने आगे वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के दो साइकिल्स को अपने बर्बाद किया है आप उसमें कहीं पे भी नहीं थे ठीक है ना आपने ये प्राउड मोमेंट फील नहीं करना कि बाबर आजम जो है वो हमारे टॉप फाइव स्कोरर में थे बाबर आजम ने बहुत सारी सेंचुरीज मार दी जो रूट के बाद बाबर आजम की जो है ना वो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के बाद ज्यादा सेंचुरीज या रन से आपने उस पर प्राउड नहीं करना है ओ भाई आपने इस चीज पे प्राउड करना है ये जो फ्लैग लगा हुआ है इस फ्लैग की इज्जत आपने कितनी रखी है उस चीज पे आपने जो है ना वो बात करनी है सो मुझे नहीं लगता कि बट यू स्पोक अबाउट होम कंडीशंस एंड होम कंडीशंस का पिचेस का फायदा उठाने के लिए वी हैव हर्ड रूमर्स अबाउट द अपकमिंग सीरीज वर्सेस बांग्लादेश जो टेस्ट सीरीज है घर पे एंड आई एम हियरिंग द ग्रीन टॉप पिचेस आर गोना बी प्लेड देयर हाउ अबाउट दैट इज पाकिस्तान स्ट्रेंथ नाउ टर्निंग आउट टू बी फास्ट बॉलिंग रादर देन स्पिनर्स प्रीतम भाई इन सपाट पिचेस पाकिस्तान का रिकॉर्ड ऐसा है ना कि भाई जब रोड मिल जाए ना पाकिस्तान को तो पाकिस्तान मारने लग जाता है रोडों पे ठीक है ना और सम टाइम ऐसा होता है कि उन्हीं रोडों पर पाकिस्तान बुरे तरीके से बर्बाद हो जाता है ठीक है ना ये भी होता है हमने देखा है कि इंग्लैंड के साथ क्या होता रहा इंग्लैंड ने पाकिस्तान के साथ क्या किया इन्हीं रोड्स पे रावलपिंडी के रोड्स पे क्या किया है एक्चुअली वन टाइम मुझे ऐसा लग रहा था कि भाई आईसीसी कहीं हमारे स्टेडियम को बैन ना कर दे क्योंकि एक एक दिन में जिस तरह 500 लग रहा था ठीक है ना पाकिस्तान भी लगा रहा है इंग्लैंड भी लगा रहा है इंग्लैंड की तो खैर आदत है लेकिन आप ये चीज चेक करो कि हम अपने होम ग्राउंड का इसी तरीके से फायदा नहीं उठा पाते ऑस्ट्रेलिया है इंग्लैंड है न्यूजीलैंड है साउथ अफ्रीका है एक्चुअली में श्रीलंका यार इंडिया को हरा दिया भाई इंडिया को हरा दिया यार क्या कहते हैं मैं बड़ा शौक हूँ कि वर्ल्ड जो है ना वर्ल्ड चैंपियन को कैसे उन्होंने हरा दिया ओडीआई सीरीज में मुझे पर्सनली तौर पर ऐसा लगता है कि जिस तरीके से बाकी दुनिया की टीमें अपने होम ग्राउंड का फायदा उठाती हैं पाकिस्तान नहीं उठा रही है इट्स अ वेरी सिंपल क्वेश्चन कि अभी आपने जो बात की इंडिया ऑस्ट्रेलिया टॉप टू है क्या पाकिस्तान उनको बीट कर पाएगा मुझे फर्स्ट चांस तो यही लगता है कि पाकिस्तान नहीं कर पाएगा लेकिन फिर मैंने पहले अपनी कन्वर्सेशन में बात की होप आर लाइफ सो कुछ भी हो सकता है लेकिन पाकिस्तान के चांसेस कम है टू बी ऑनेस्ट पाकिस्तान के चांसेस कम है टू बी वेरी ऑनेस्ट दैट्स ऑनेस्ट आंसर फ्रॉम शुभान व्हेन इट कम्स टू द शेड्यूल एज वी हैव स्पोकन अर्लियर अबाउट इट एज वेल श्रीलंका अगेंस्ट श्रीलंका एट होम यू वन 2-0 अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया अवे फ्रॉम होम यू लॉस्ट 3-0 एंड नाउ यू हैव एन होम टेस्ट सीरीज वर्सेस बांग्लादेश होम टेस्ट सीरीज वर्सेस इंग्लैंड away to South Africa and then home to West Indies. I'll keep aside Bangladesh series. I think it should be a job done for Pakistan. But how of a massive chance it is once again to take revenge against England at your own den. Yeah, absolutely. Absolutely. Because Pakistan, first of all, we believe that Pakistan have done the job against Bangladesh. First of all, we believe that. Because sometime we see that Zimbabwe have tough chance against Pakistan. So it's very, very head-edge moment for us. And against England, it's a revengeable moment. Because Pakistan ko chahiye ke wo jo 2022 mein ho chuka hai, England teen maar ke gaye aapko. Aapko maarne chahiye ab teen unko. Apne ghar mein maar do bhai. Apne ghar mein maar do. Na maaro teen yaar. Test series jeet lo. Do barabar karke ek match jeet lo khali. वो काम कर लो मुझे पता है कि आपने नहीं जाना ऊपर मुझे पता है कि आपकी सोच नहीं ऊपर जाने वाली लेकिन इंग्लैंड के साथ इंग्लैंड वाली क्रिकेट तो खेल के दिखा दो एक दफा भाई हमने वो भी नहीं किया आज आपको बता दूं मैं यहाँ पे क्या होता है यहाँ पे जो हमारे क्रिकेट एनालिस्ट हैं वो क्या बातें करते हैं हमारी आवाम यहाँ पे क्या बातें करती है कि ऑस्ट्रेलिया के साथ जो हमारी सीरीज हुई है ना वहां पे पाकिस्तान ने बहुत अच्छी क्रिकेट खेली है वो इस वजह से लोग कहते हैं यार मेलबर्न वाला मैच हम जीत सकते थे हम नहीं जीते भाई अच्छी क्रिकेट का मतलब क्या होता है जब आप जीतते हो वो अच्छी क्रिकेट कहलाती है ठीक है ना वो उसको अच्छी क्रिकेट कहते हैं अब सेम टाइम क्योंकि हमारा ज्यादातर मुकाबला इंडिया से होता है और टू बी वेरी ऑनेस्ट टाइम पाकिस्तानी मुझे ऐसा लगता है इंडियन टीम से भी पाकिस्तान टीम का मुकाबला बनता भी नहीं है टू बी वेरी वेरी ऑनेस्ट ठीक है अगर विराट कोहली या नहीं बनता क्योंकि इंडियन कमिंग फ्रॉम पाकिस्तान फैन यू गाइस आर लाइक आई हैव हर्ड इट फॉर द फर्स्ट टाइम व्हेन अ पाकिस्तान फैन हैज एक्सेप्टेड दैट इंडिया इज अ लिटिल बिट बेटर देन देम यार absolutely, हम कितना झूठ बोलेंगे खुद से भाई हमें झूठ झूठ बस बहुत हो जाना चाहिए यार मतलब we see that India won the World Cup हमने क्या जीता है हमने पीछे चैंपियंस ट्रॉफी जीती है बस इंडिया को हराया था उसी को आज तक दिमाग पे सवार किया हुआ है जी हमने जी ये कब उठा लिया भाई
हमने ये कप उठा लिया है, बस ये कप हमने उठा लिया है और इसी कप के सारे हमने चलते रहना है बस। वो 1992 का वर्ल्ड कप के सिनेरियोस को हम अपने हर वर्ल्ड कप के साथ मैच करते हैं के जी वो 1992 का वर्ल्ड कप है, वो ये कप है, वो हमेशा चलता रहेगा। ओ भाई, इस कप को छोड़ के बाकी कपों पे ध्यान दो जो आगे आने वाले हैं। जो चला गया वो चला गया, वो आप एक जीत गए, बाकी सारे आप हार गए, आपने कुछ नहीं किया। 2019 का वर्ल्ड कप आप जलील, 2021 का वर्ल्ड कप आपने अच्छा किया ऑस्ट्रेलिया से हार गए, 22 का वर्ल्ड कप आप फाइनल हार गए कुदरत के निजाम के तहत पहुंचे, 23 का वर्ल्ड कप बर्बाद हो गए, 24 का वर्ल्ड कप तबाह बर्बाद हो गए। मतलब आपने, आप ये देख लो कि लास्ट के कुछ सालों में पाकिस्तान की अचीवमेंट्स ऐसी भी नहीं है कि मैं आपको बता सकूं कि यार पाकिस्तान ने कुछ अच्छा भी किया है। पाकिस्तान ने अच्छा नहीं किया, पाकिस्तान ने जहां अच्छा किया भी है वहां बुरे हालात इतने हैं कि वो अच्छाई जो है ना, बुराई जो है वो अच्छाई पे गालिब आ जाती है। सो मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान को कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करना चाहिए। अब ये वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप है, आगे चैंपियंस ट्रॉफी है, एटलीस्ट यार आपको वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के 7 मैचेस अपने घर में मिले हुए हैं, चैंपियंस ट्रॉफी ने आपके अपने घर पे होना है, तो मुझे ऐसा लगता है कि इनमें से कोई एक चीज जीत लो भाई, ताकि आपकी इज्जत रह जाए। सीधी बात, एब्सोल्युटली, दैट्स अ मैसिव अपॉर्चुनिटी एज वी ऑल सेड। बांग्लादेश, इंग्लैंड, वेस्ट इंडीज एट होम, 2 मैच टेस्ट सीरीज अगेंस्ट साउथ अफ्रीका अवे फ्रॉम होम, दैट्स वेयर शुभान इज सेइंग 7 मैचेस एट होम, huge opportunity for Pakistan if they can capitalize their home conditions. When it comes to the squad, and I'll talk about a lot of our players out here, but Sam Ayoub is back amongst the test squad, looking good, the youngster, promising youngster at the top of the order. Do you think Sam Ayoub will work wonders as an opener in red ball cricket? First of all, I said that it's not a promising youngster. Because when you see Haider Ali, we should compare Rohit Sharma, Haider Ali versus Rohit Sharma. एक हमारा player आया था हैदर अली, उसको compare करने लग गए थे रोहित शर्मा के साथ। अब ये आया तो उसको compare करने लगे जसवाल के साथ। देखो जसवाल के पास ना हर तरफ की shots हैं, वो खेलता लेफ्टेंडर है, ठीक है, लेफ्टेंडर है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग लेफ्टेंडर खेलता है, उसके बाद हर तरह से शॉट मारता है। मैं मानता हूँ यंग है, नौजवान है अभी, जरा अभी वो स्ट्रेंथ आएगी, वो चीजें आएंगी, वो अक्ल आएगी, वो अवेयरनेस आएगी, लेकिन रन्स बहुत सारे हैं उसके, ठीक है। अगर मैं सेम साई मयूब की बात करूं, मैंने तो पुली मारनी है, मैंने तो नो लुक ही मारना है, तो भाई आपकी मेहरबानी है, ऑफ साइड पे भी लोग खेलते हैं, मिड ऑफ पे भी खेलते हैं, पीछे भी खेलते हैं यार, मतलब मैंने नो लुक ही मारना है, मैंने नो लुक को पकड़ लिया और मैंने वही मारना है, बस खत्म हो गई है मेरी स्टोरी यहाँ तक, बस ठीक है, मैंने नो लुक को पकड़ लिया, अब मैंने वही मारना है। अब क्या होना शुरू हो गया, लोगों ने शॉर्ट लेंथ बॉल कराते हैं, शॉर्ट लेंथ बॉल आता है उसको, वो यहाँ चेस्ट पे आता है, वो चेस्ट पे जब बॉल आता है तो वो उसको नो लुक मारने की तरफ लेके जाते हैं, वहीं पे लेग साइड का फील्डर खड़ा होता है, और ड्रॉप इन पिचेस पे तो सीधा सीधा हिसाब किताब है, आप ऑस्ट्रेलिया में खिला लो या न्यूजीलैंड में खिला लो, सीधा हिसाब किताब है भाई, उसने लेग साइड पे फील्डर लेना है, आपका बाप भी नहीं मार सकता नो लुक शूट वहां पर, क्योंकि वो जिस तरह का बॉल आपको दे रहे हैं वो आपको जो है ना वो आपको उस चीज में फंसा रहे हैं, वो आपके साथ जो है ना वो प्रैंक कर रहे हैं वहां पर कि भाई आप ये शॉट मारो, हम वहां पे फील्डर लेते हैं और आपको आउट करके दिखाएंगे। तो साई मयूब भाईजान कहां से प्रॉमिसिंग यंगस्टर हो सकता है? अब्दुल्ला शफीक की मैं बात करूंगा, इट्स अ वेरी गुड प्लेयर, इट्स अ वेरी वेरी गुड प्लेयर, पाकिस्तान का रियल टैलेंट है, पाकिस्तान का अच्छा टैलेंट है, लेकिन अभी भी गेम अवेयरनेस नहीं है, बहुत अच्छी परफॉर्मेंसेस उन्होंने दी है, लेकिन अभी वो गेम अवेयरनेस नहीं है, ठीक है। फिर अगर हम आगे बात करें बाबर आजम की, तो देखें बाबर आजम को हमने किंग बना दिया है जी, मैं अब क्या बात करूं यार, देखें किंग की इज्जत आप उस लिहाज से की जाती है जिस तरह विराट कोहली की इज्जत है, यानी विराट कोहली अगर 3 मैचेस में रन्स नहीं बनाए, पूरे वर्ल्ड कप में रन्स नहीं बनाए, फाइनल में आके उसने जो रन्स बनाए ना, तो वो रन्स काम आ गए थे उनके, वो रन्स काम आ गए ना, वरना क्लासन कप का खत्म कर देता, बुमराह ना होता तो क्लासन ने खत्म कर देना था, वो इंडिया के हाथ से वर्ल्ड कप निकल जाना था, लेकिन ये 2 लोग थे, सूर्या का कैच हो गया, रोहित की कप्तानी हो गई, विराट के वो रन्स हो गए, बुमराह की बॉलिंग हो गई, तो ये सारा कॉम्बिनेशन के साथ जीते। शान मसूद जिनको कप्तान बनाया, जिनको ये तक नहीं पता कि भाई टेस्ट क्रिकेट को टेस्ट क्रिकेट की तरह खेलना है, आप काउंटी में इतना एक्सपीरियंस लेकर आए हो लेकिन आपको नहीं पता। आगे हम बैक टू बैक अगर जाते रहे, साउथ शकील, इमामुल हक, सरफराज अहमद के बारे में मैं बात, साउथ शकील एक अच्छे प्लेयर है, ज्यादा इन पे काम करेंगे अच्छे तौर पर उभर सकते हैं। इमामुल हक सीधी बात करूंगा मैं, अभी वो डिजर्व नहीं करते। सरफराज अहमद सीधी बात करूंगा मैं कि वो भी अभी उस मयार पे पूरा नहीं उतर पाए जिस मयार पे उतरना चाहिए। घर पे तो बहुत अच्छा कर लेंगे, आप ऑस्ट्रेलिया साउथ अफ्रीका लेके जाओगे वहां पे खत्म हो जाएंगे। मोहम्मद रिजवान, वो अभी तक उन्होंने इंडिया के खिलाफ 2 बड़े मैचेस हमें हरवा दिए हैं,
जिनका मुझे मुझे ऐसा लगता है पर्सनली तौर पर कि मोहम्मद रिजवान जैसा एक्सपीरियंस प्लेयर अगर इतनी बड़ी बड़ी गलतियां कर सकता है तो उनकी टीम में भी जगह नहीं बनती है, टू बी वेरी वेरी ऑनेस्ट। मैं एक बड़ा आपको बता रहा हूँ, फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान। यस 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 ब्रो यस, बिकॉज आपने देखा वो इंडिया वाला मैच, मोहम्मद रिजवान सबसे सेट बैट्समैन था जिसने पाकिस्तान टीम को बचाना था, उसने बर्बाद करवा दिया। आगे मुझे नहीं पता इमाद वसीम ने बॉल डॉट्स की है क्या नहीं की, वहां रिजवान का फर्ज बनता था। जब तक आप इतने एक्सपीरियंस प्लेयर हो, बुमराह को इतनी बार आप खेले हो, ठीक है ना, और आप बुमराह के अगेंस्ट फिर वही कटर पे शॉट मारने जा रहे हो लेग साइड का, तो आप वो प्लेयर नहीं हो, ठीक है। फहीम अशरफ की बात करूं, सीधी सीधी सिफारिश है। शाहीन अफरीदी की बात करूं, गरूर बढ़ा है, अपनी बॉलिंग पे गरूर आ गया था कि जी मैंने इन स्विंग डालनी है, पैड पे मारना है, अब बॉलर उसी बॉल पे, बैट्समैन उसी बॉल पे छक्के मारते हैं। नसीम शाह की बात करूं, पाकिस्तान का अच्छा टैलेंट है, इंजरी प्रोन है पर, ठीक है। हसन अली की बात करूं मैं आपके सामने, हसन अली एक बॉलर है, स्किलफुल बॉलर था, लेकिन हसन अली ने भी कुछ ना कुछ इंजरीज के बाद अपने आप को वहां पे बिगाड़ा है। मोहम्मद अली एक टैलेंट है जिसको अभी तक हमने सिर्फ PSL में देखा है, कायदा सम ट्रॉफीज में भी देखा है, डोमेस्टिक क्रिकेट में भी देखा है, तो उसके बारे में मैं कमेंट नहीं कर सकूंगा कि वो किस तरह आगे चलता है। खुर्रम शहजाद ऑस्ट्रेलियन पिचेस पे, न्यूजीलैंड पिचेस पे, साउथ अफ्रीकन सीनास में बहुत अच्छा कर सकता है, लेकिन जहां अगर सीनास में भी थोड़ी रुकावट वाली पिच आई वहां पे इसको मार पड़ना शुरू हो जाएगी। अबरार अहमद का टेस्ट करना बड़ा जरूरी है, अब की टेस्ट सीरीज में अबरार अहमद को प्रॉपर चांसेस देके उसका टेस्ट करें, क्योंकि अबरार अहमद के अंदर मैंने सुना है कि क्वालिटी स्पिन बॉलिंग की एक चीज मौजूद है जो कि उसको करना चाहिए। और आमिर जमाल की मैं बात करूंगा, देखिए आमिर जमाल बेनस्टोक हार्दिक पांड्या नहीं है, ठीक है, अभी उसको ना कंपेयर किया करें, क्योंकि आमिर जमाल ने अभी बनना है, अगर वो बनना चाहता है तो वो बेनस्टोक को फॉलो कर सकते हैं। He has good shots with his long hand, I must say. The innings he played against Australia. बट प्रीतम मैं अगेन वही बात करूंगा, एक दो सीरीज की बेस पे आप जज कर ही नहीं सकते हो, क्योंकि ये पाकिस्तान है, यहाँ का टैलेंट कभी भी आपको धोखा दे सकता है, ठीक है ना। वो बाबर आजम जैसा प्लेयर है कि वो आके जो है ना वो टीम के लिए खड़ा हो जाता है और फिर वो भी एंड पे आउट हो जाता है तो फिर टीम बर्बाद हो जाती है। सो मेरे हिसाब से ये सारा स्क्वाड जो आपने बताया है, मुझे नहीं लगता कि यार ये वर्ल्ड कप या वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप जीतने के लिए एबल है। टू बी वेरी ऑनेस्ट, आई एम पाकिस्तानी, बट आई एम सॉरी टू माई ऑल क्रिकेट फैंस के भाई जान, तब्दीली तो मैं कुछ कह नहीं सकता, इनके अंदर वो स्किल्स डेवलप करनी पड़ेंगी जो कि बाकी प्लेयर्स के अंदर है, स्किल्स की बहुत कमी है, टू बी ऑनेस्ट। Now that was a raw description of the squad from Shubhan, to be honest. Honest one, I must say. I must admit it was a very honest one from your end. Thank you so much for that. We're done with the squad, but when it comes to most runs and most wickets amongst the top five for the World Test Championship so far, Saud Shakil is amongst the mix. He has almost completed 1,000 runs for Pakistan as well. Aga Salman, Abdullah Shafiq, Shan Masood, Mohammad Rizwan. Top five mein Babar Azam is not there. Surprise to be seen? Yeah, it's heartbreaking moment. सर फाड़ने वाला मोमेंट है अपने लिए कि आपका बड़ा प्लेयर इन टॉप फाइव में ही नहीं है, आपका वो बड़ा प्लेयर वो टॉप फाइव में नहीं है। और देखें ये जो टॉप फाइव में भी है, इन्होंने भी कोई बहुत बड़े बड़े कारनामे सर अंजाम नहीं दिए हुए। आप मुझे दिखा दें किसने ऑस्ट्रेलिया में सेंचुरी मारी है, किसने मारी है ऑस्ट्रेलिया में सेंचुरी, किसने मारी है? कोई है विराट कोहली जैसा प्लेयर यहाँ पर कि जो पर्थ में आके जो ना उनको क्लासिक शॉट्स मार के दिखा रहा हो कि जी मैं विराट कोहली हूँ, मैं सेंचुरी यहाँ कर सकता हूँ इन एंड टेस्ट क्रिकेट, यहाँ पे कोई है? यहाँ आपके सबसे बड़े प्लेयर की लास्ट के कुछ सालों में हाफ सेंचुरी भी नहीं है, बाबर आजम की बात कर रहा हूँ, हाफ सेंचुरी भी नहीं है, ठीक है ना, लास्ट के कुछ दिनों में, ठीक है, और सेंचुरी किए हुए तो भाई एक साल से भी ज्यादा हो गया, तो उन्होंने सेंचुरी नहीं की है। सो मुझे ऐसा लगता है प्रीतम, ये मोस्ट रन्स देखना, ये स्टैट्स को देखना, ये तो होता रहेगा, ये तो इट्स अ पार्ट ऑफ गेम, बट आपने अपनी टीम के लिए कितने इम्पैक्टफुल रन्स बनाए, दिस इज मैटर ऑफ क्रिकेट। सो आई थिंक दैट ये चीज, दैट्स व्हेन यू कॉल द प्लेयर्स एज मैच विनर्स, दैट्स व्हेन, बिकॉज़ व्हेन इट मैटर्स द मोस्ट यू व्हेदर यू कंट्रीब्यूट और नॉट, जस्ट लाइक यू डिस्क्राइब्ड अबाउट कपल ऑफ टाइम ऑफ मोहम्मद रिजवान, 2023 वर्ल्ड कप, 2024 वर्ल्ड कप, ही हैड द गेम इन हिज हैंड्स, ही हैड टू इन द 2024 वर्ल्ड कप, इफ ही वुड हैव प्लेड टिल द एंड ही वुड हैव वन इट फॉर हिज साइड, in 2023 world cup if would have stayed till the end, maybe Pakistan would have gotten to 230-240, so things would have been different out there, but he turned out to be a difference, and as you're a match winner, you're an experienced candidate, you have to stay till the end and play for the flag, just like you said before as well. Most wickets out here, Amir Jamal is there, Shahin Afridi, Noman Ali, Abrar Ahmed and Naseem Shah, two spinners, three pacers, describe it please.
देखें प्रीतम शाहीन अफरीदी की अगर मैं बात करूं तो बहुत सारे लोग मुझसे इख्तलाफ रखेंगे, बहुत सारे लोगों का मुझसे इसमें डिफरेंट ओपिनियन होगा। मैं शाहीन अफरीदी को टेस्ट क्रिकेट का बॉलर नहीं मानता हूँ, मैं शाहीन अफरीदी को टेस्ट क्रिकेट का बॉलर नहीं मानता हूँ, क्योंकि टेस्ट क्रिकेट आपको एक बहुत प्रॉपर माइंडसेट के साथ खेलनी पड़ती है, काम कूल रिलैक्सेशन के साथ खेलनी पड़ती है। ठीक है, आपने दुनिया के बड़े बॉलर्स देखे हैं जिसमें मैं नाम लेता हूँ डेल स्टेन का, जिसमें मैं नाम लेता हूँ जिमी एंडरसन का, जिसमें मैं नाम लेता हूँ पैट कमिंस का, जिसमें मैं नाम लेता हूँ जसप्रीत बुमराह का। ये दुनिया के वो करंट फास्ट बॉलर्स हैं या थे जिन्होंने बहुत अच्छी परफॉर्मेंसेस दे के अपनी टीम के लिए बहुत सारे मैचेस जिताए हैं। मुझे आप सिर्फ एक बात बता दो, क्या पाकिस्तान की करंट टीम में आपको कोई ऐसा बॉलर नजर आ रहा है जो कि डिफिकल्ट सिचुएशंस में, बैटिंग सपोर्ट कंडीशंस में वो बॉल्स डाल के या वो यॉर्कर्स डाल के विकेट निकाल सके जो जसप्रीत बुमराह करता I था या think डेल स्टेन करता I'll be था? very honest, but I think Naseem Shah has the talent to do that. नसीम शाह इज अ टैलेंट, आई आई एग्री विद यू, बट मैंने मेंशन किया था स्क्वाड में कि इट्स एन इंजरी प्रोन, क्योंकि Yeah, आप सिर्फ absolutely. एक बॉलर पे आप डिपेंडेबल नहीं हो सकते, क्योंकि हर बॉलर का हर रोज अच्छा Exactly. दिन नहीं होता भाई। ठीक है, क्योंकि हम कभी भी ये नहीं कहूंगा कि बुमराह का हर रोज ही अच्छा दिन होगा, नहीं भाई, एक दिन आएगा उसको भी पड़ेगी, अगला दिन आएगा वो अच्छा करेगा, फिर आएगा फिर पड़ेगी फिर अच्छा करेगा, क्योंकि बॉलर कभी भी उस हिसाब से कंसिस्टेंट नहीं हो पाते हैं। दुनिया में बहुत रेयर बॉलर्स होते हैं, जस्ट लाइक मैंने वसीम अकरम को देखा है, मैग्राथ को देखा है, इनकी इनके हाईलाइट्स देखे, मैंने उनकी पुरानी क्रिकेट तो खैर नहीं देखी, उस वक्त तो खैर हम नहीं देखते थे, लेकिन सीन ये है कि भाई अभी तक वो बॉलर्स उस कंसिस्टेंसी के हिसाब से बॉलिंग नहीं कर पाते हैं। अगर आप उन बॉलर्स में शाहीन अफरीदी को ऐड करो, हारिस रऊफ को ऐड करो, या फिर आमिर जमाल को ऐड करो, तो भाई मुझे ऐसा लगता है कि आपका बॉलिंग यूनिट तो वर्ल्ड क्रिकेट की जो मौजूदा बॉलिंग यूनिट्स चल रहे हैं उनमें सबसे ज्यादा कमजोर है। एक वो नाम पाकिस्तान का जो बॉलिंग के नाम से जाना जाता है, लेकिन एक वो नाम पाकिस्तान का जिसकी बॉलिंग ने आज पाकिस्तान को बर्बाद किया हुआ है। टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं सीधा जवाब दूंगा। ओके दैट्स I'm sorry, sorry to say, but really, really honest from your end, Abrar Ahmed is there. You have Amar Jamal is there. Lot of good players, I must say, Pakistan has. But the thing is that if they can play as a unit, and that's where I think Pakistan's pace attack is good, spin attack is good, but they do not deliver when it requires the most. That's the reason Pritham, why I think. Pritham, sorry for interrupting. देखें on pace. Unfortunately, Shuban is having some network issues, so I'm continuing with the remaining part of the Pakistan session. Shan Masood, captain of Pakistan, here, not impressive from the recently concluded test series which we saw against Bangladesh. Not impressive, to be honest, because home defeat 2-0, but what was your impact out there? What not impressive? And his numbers speak good. He had a really good series against Australia at Australia. Four matches, 187 runs, best total of 60, average only 26. But the concern lies about what about his captaincy? And that's where I think he's lagging a lot behind. Game planning, awareness, field setup, rotating your bowlers in test match cricket, that's more important things. And I think he did not have any of those in any of the test matches against Bangladesh, because losing at home, it's not a good sign, because Pakistan have not won a test match, home test match, since 1300 days, more than 1300 days now. That's not good. That's not ideal from a captain who has taken over. Now you have somebody like an Jason Gillespie as your head coach. You will have a very good terms and conditions. You have a good communication, but at the end of the day, your end result is not something which is pleasing. And that's where I think Shan Masood, the captain, did not impress me at all in the recently concluded test series versus Bangladesh, where they lost 2-0 at home. But going into the players to watch out for, I have my five players. Babar Azam is one. Mohammad Rizwan is number two. Saud Shakil is three. Shahin Afridi and Naseem Shah are the five players to watch out for. Babar Azam, without a doubt, has to be there. But he's searching for runs. Not an ideal test series once again. It's been so many, I think since 2021, he's still short of 100 test 100. That's not good. And that's where something which Pakistan needs to be taken into account. Mohammad Rizwan was on form, but that's where you have a difference between taking responsibility when it matters and just scoring runs for yourself. I think Rizwan scored 171 in the first test.
But at what occasion? He had to bat out with the tailenders, but still he took singles and rotated strike. So I think those simple things matter, and that's where I think Rizwan needs to up his game a little bit when it comes to taking responsibility. We have seen Rohit Sharma, Virat Kohli players walking and playing with tailenders. But when it comes to Mohammad Rizwan, he's that kind of a little bit of casual nature where, who doesn't like to take responsibility, but a very hard-working player. But we've seen the hard work. We've seen a little bit of his acting as well, a lot of appeals as well behind the stumps. But when it matters, I think Mohammad Rizwan needs to come into the picture, take responsibility. You're an experienced player, a candidate maybe for leadership as well in the going future. Saud Shakil, who was the vice captain, as Shan Masood was the captain, started off the series well against Bangladesh in the recently won, but has just gone missing. So if you are a vice captain, you need to answer a lot of questions. If a captain cannot perform, you can say, okay, being a vice captain, I can step up. But he wasn't as well. He's searching for runs. So the experienced candidates are searching for runs. That's very, very shocking, I must tell you. And then you come to two pacers. I think now in Test match cricket, these two players have just been surpassed by other players as well. You have to come into somebody like Amir Hamza. What a player that was, a bowler. I think he bowled superbly in Australian conditions. Now he has bowled brilliantly in the second test as well and has been unlucky. Khurram Shahdad has been somebody you need to look into, has been in search of a lot of success with the red ball. You had others as well. So now comes the point where Naseem Shah, Shahin Afridi will get competitions. And that's where it is going to be coming very crucial to see what does the Pakistan selectors do, what does the Pakistan coaches and captains decide. Do they go with Shahin Afridi? They have now a very promising player. Mir Hamza is there. Amir Jamal will be back in the side. Naseem Shah is there. Mohammad Ali is there. You have Khurram Shahzad. What a bowler, test bowler. He is somebody promising. Players to watch out for will also have competitors when it comes to Pakistan cricket. But when it comes to the predicted playing 11, Abdullah Shafiq, very poor series. But I think he has the talent to bat at the top of the order. Siam Ayub, very young but very promising at the top of the order. Shan Masood, he has to perform being a captain. Otherwise, I think his captaincy is at stake. Similarly, his place in the side might be under threat. Babar Azam, no introduction, but needs runs. Shaut Shakil, Mohammad Rizwan, very good middle order, but you need runs. Salman Agha, I think he's somebody that needs to take a lot of responsibility with the bat, with the ball as well. Shahin Afridi, Naseem Shah, and Mohammad Ali are my three pacers. I might like to go a little bit different because going with Khurram Shahzad or maybe Amir Hamza out here as my third seamer. Abrar Ahmed as the lone spinner. He has to play. He's not getting game time because of a lack of fitness. Pakistan have a lot of problems, and that's where I think they have to address the queries one by one. And that's where I think Pakistan this time around, surely not making it to the World Test Championship final. But next time what they do, they have to go to the drawing board and figure out, because I think Pakistan is not up to the mark when it comes to red ball cricket or the other formats as well. That's it. That's all we have for you when it comes to Pakistan's squad analysis and the WTC cycle, what they could have done. I do not think so they will make it to the WTC final this time around. India has the most chances, maybe South Africa, maybe Australia has the other as well. We will see that. But thank you so much. Don't forget to subscribe to the Fifth Umpire. Press the bell icon as well. Thank you so much and bye-bye.